हाउ आर यू? आप लोग कैसे हो? और अभी मैं थोड़ी देर पहले उठी थी। उठने के बाद मैंने अपना जो भी मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिया, चाय पी लिया और फिर मैंने कहा कि चलो मैं वीडियो ऑन करूं क्योंकि मैं लंच का प्रिपरेशन करने जा रही हूं। तो मैंने सोचा कि मैं जल्दी से अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को बता दूं कि आज मैं लंच में क्या करने जा रही हूं। तो आप लोग भी मेरे साथ चलें। और अगर आप लोगों को मुझे मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करें, प्यार दें, कमेंट जरूर करें क्योंकि आपका एक कमेंट मेरे लिए बहुत मैटर रखता है और आपके कमेंट से मेरा दिन बन जाता है। तो ज़रूर कमेंट करें, मुझे बहुत सारा प्यार दें। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हो तो दूसरों तक भी शेयर करें और आप मुझे कमेंट करके बताएं कि मैं और क्या वीडियो बनाऊं और मैं क्या आप लोगों को क्या बना के, मतलब क्या सा आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे बताएं ताकि मैं उस पर काम करूं और आप लोगों को पसंद आए। तो चलो चलते हैं, लंच की तैयारी करते हैं। जैसा कि मैंने बताया, लंच में जो जो मुझे बनाना है, बिरयानी और कलेजी भुना हुआ रोटी के। ये देखिए, ये मैंने 2 बर्तन रख लिया है। एक पे मैं बनाऊंगी बिरयानी और एक में बनाऊंगी मटन कलेजी भुना, काली मिर्च। ठीक है, तेल अच्छे से गर्म हो गया है और ये देखिए, ये मैंने लिया है खूब सारा। इसमें लहसुन है और हरी मिर्च है, थोड़ा सा प्याज है, अदरक है और इससे ज़्यादा देखिए ज़्यादा हमें ये देखिए, इसमें मैंने ऐड कर दिया है लौंग, इलायची, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, ये देखिए। और ये है मटन के लिए, इसमें खूब सारा लहसुन है, अदरक है, मिर्ची है हरी और प्याज है। प्याज कम डाला है और थोड़ा सा प्याज ले लिया। ये 2 साइज का प्याज है, 2 मीडियम साइज का प्याज है तो इसमें मैंने ऐड कर दिया है। ठीक है, ये देखिए, इसमें मैंने हल्दी, नमक ऐड कर दिया है और अब इसमें खूब सारा काली मिर्च मैं ऐड करूंगी, ब्लैक पेपर पाउडर जितना आप चाहते हैं उसी के अकॉर्डिंग मैं इसमें ऐड कर दूंगी। स्पेशल मैं हस्बैंड के लिए बना रही हूँ। अब इसको हमें अच्छे से भूनना है और मैं इसमें घर का बना हुआ ही गरम मसाला ऐड करूंगी थोड़ा सा। ये देख, मैंने 1 स्पून इसमें गरम मसाला ऐड किया, घर का बना हुआ, और इसे ऐसे ही हमें पकाना है धीरे धीरे। प्याज डाला था और वो हो चुका है तो इसमें अभी मैं ऐड करूंगी ये अदरक, टमाटर और थोड़ा सा टमाटो था छोटा सा, अदरक और लहसुन है तो इसमें मैं ऐड कर दूंगी। आम का अचार है, इसका थोड़ा सा तेल और इसका मसाला मुझे ये बिरयानी में ऐड। ये मेरी मम्मी ने बनाया था आम का अचार, काफी साल हो गया। चिकन ऐड कर दिया है मैंने। चिकन के साथ साथ में इसमें मैं थोड़ा दही ऐड करूंगी। ये देखिए, मैं डाल रही हूँ, ये 1 पैकेट में पूरा डाल दूंगी दही। और गैस बिल्कुल सिम पे कर देना है ताकि ये दही जो हमारा बिल्कुल भी फटे ना। और इस टाइम पे थोड़ा सा मैं पानी भी ऐड करूंगी ताकि दही मेरा बिल्कुल फटे ना। जो चीजें हमें ऐड करना होगा वो सारी चीजें मैं ऐड करूंगी। इसमें मैं टेस्ट टू अकॉर्डिंग मैं अपना नमक ऐड कर दूंगी। ये देखिए, नमक ऐड कर दिया। इसमें बिरयानी मसाला ऐड कर दिया। ये देखिए, ये है ग्रीन चिली पिकल ऐड कर दूंगी। ये हाफ लेमन में स्पेस करके इसमें डाल दूंगी। ये देखिए, ये चिकन मेरा भूंज रहा है और इसमें मैं ये देखिए ग्रीन चिली, ये 5 चिलीज हैं ग्रीन, इसमें मैं ऐड कर दूंगी। ये देखिए, ये मटन ऑलमोस्ट हो चुका है, सारा पानी भी सूख गया। अब इसमें मैं हरी धनिया ऐड करूंगी। ये देखिए, ये मैंने बिरयानी के लिए रायता बनाया, इसमें प्याज लिया है मैंने, दही है और ड्राई मैंगो पाउडर है
और इसमें धनिया है, घर का पिसा हुआ सूखी धनिया। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च, हरी धनिया और टमाटो भी यूज़ कर सकते, पर मैं इसे ऐसे ही जस्ट सिंपल ही ऐसे ही बनाऊंगी और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए चिकन ऑलमोस्ट हो चुका है, तो इसमें अभी मुझे राइड ऐड करना है। तो 70% चिकन जो है कुकड हो चुका है, तो इसमें मैं थोड़ा सा रोज़ वाटर ऐड करूँगी। ये देखिए थोड़ा सा रोज़ वाटर डाल दिया मैंने, और केवड़ा एसेंस, थोड़ा सा केवड़ा एसेंस इसी चिकन में डालूंगी, राइस के ऊपर नहीं डालूंगी मैं। ये देखिए है केवड़ा एसेंस, इसे भी मैं इसमें डाल दूंगी। केवड़ा एसेंस ले लिया मैंने, 1 ड्रॉप 2 ड्रॉप, ठीक है 4 ड्रॉप डाल दिए। अब इसमें मैं चावल उसके ऊपर डाल के फिर मैं आप लोगों को वीडियो दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने राइस डाल दिया, कलर इसमें ऐड कर दिया है, ऊपर से थोड़ा सा घी ऐड कर दिया है, और अभी इसे हमें दम पे रखना है, बिल्कुल सिम करके गैस को। और उसके बाद ये रेडी है ऑलमोस्ट। और अब मैं चाह रही रोटी बनाने, और रायता भी मेरा रेडी है, ये देखिए। और उसके बाद मैं आप लोगों को आके फटाफट मैं रोटी बना लेती हूँ, उसके बाद मैं दिखाती हूँ कि आज मेरा खाना कैसा बना और क्या क्या मैंने बनाया है। ठीक है, ये देखिए रोटी भी मैंने बेल लिया है, अब जल्दी से मैं रोटी भी बना लेती हूँ, उसके बाद मैं खाना सर्व करूँगी। रोटी भी हो गया, अभी रोटी मैं उतार लेती हूँ। कि मैंने खाना बनाया, आप लोगों को अगर मेरी ये रेसिपी और आज का मेरा रूटीन पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। विदाउट आपके सपोर्ट के शायद मैं आगे नहीं बढ़ पाऊंगी, शायद क्या, बिल्कुल आपके सपोर्ट का होना बहुत ज़रूरी है, तो मुझे सपोर्ट करिए। और ये देखिए मेरा बिरयानी भी रेडी है, रोटी भी बना लिया है, आगे मैं सर्व करने जा रही हूँ खाना, फिर मैं दिखाती हूँ आपको। बिरयानी मेरी रेडी हो गई है, तो टाइम है इसे मिक्स करने का। मिक्स कर देते हैं इसे, बहुत ध्यान से मिक्स करना है ताकि चावल इसका टूटे ना। ठीक है, ये बिरयानी मैंने मिक्स कर लिया है, खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, तो मैं इसे सर्व कर लूंगी प्लेट में। ले लिया, और ये है कलेजी जो बनाया था, भुना कलेजी, थोड़ा मैं ये भी ले लूंगी, इस बॉल में मैं निकाल लेती हूँ। और ये है रायता, और ये है रोटी। ये है मेरा आज का लंच। और सच में खाना बहुत टेस्टी बना है, बिरयानी बहुत टेस्टी बना था, और जो मटन कलेजी भुना काली मिर्च है वो भी बहुत टेस्टी बना था, और आप लोग भी बनाए। और उसके बाद मैं कुछ थोड़ा सा मीठा जा रही हूँ कुछ बनाने, सॉरी बनाऊंगी नहीं, मीठा गाजर का हलवा रखा हुआ है, गरम कर लिया है, बस अब मैं खाने जा रही हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये गाजर का हलवा मैंने गरम कर लिया है, और खाने के बाद तो हर किसी को मीठा पसंद है, जल्दी से निकाल लेती हूँ, इसी में ले चलती हूँ, और इसके बाद आपको बताती हूँ कैसा बना है। ये देखिए गाजर का हलवा, यमी एम। और कब 5:30 हो रहा है और मैं सो के उठ गई हूँ, तो चलो मैं आर्यन को भी उठाती हूँ, उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, काफ़ी दिनों से कोल्ड एंड कफ है, वायरल है। तो आज हम मॉर्निंग में डॉक्टर के पास भी गए थे, डॉक्टर ने बोला है ब्लड के लिए, ब्लड टेस्ट के लिए, तो देखते हैं कि अगर इस मेडिसिन से नहीं फ़र्क आया तो मॉर्निंग में ब्लड टेस्ट भी करवाने जाएंगे। तो चलो मैं आर्यन को भी उठा देती हूँ, और चाय अच्छी से बना के आर्यन को उठाते हैं, देखती हूँ मैं अपने हस्बैंड को उठाती हूँ, बेबू को। बेबू, बेबू, बेबू उठो, उठ जाओ, उठ जाओ, चलो चाय बनाने जा रही हूँ, बेबू उठ जाओ। बेबू बात सुनो,
उठ जाओ यार प्लीज, चलो चाय बना देती हूँ, पी लो चाय। उसके बाद मेडिसिन ले ली थी दोपहर को आपने? अच्छा चलो उठ जाओ। उठ रहे हो? कितनी देर में? 5 मिनट। पक्का? ठीक है, जब तक मैं चाय रखती हूँ। ठीक है, जब तक आर्यन उठते हैं जब तक मैं चाय वगैरह बना लेती हूँ। ठीक है, चाय के लिए मैं थोड़ी सी तुलसी तोड़ लेती हूँ। और ये हमने थोड़े से फ्लावर प्लांट्स लगाए हैं, तो ये तुलसी का पौधा है। मैं थोड़ा सा तुलसी तोड़ लेती हूँ, 2-3 और। ये तुलसी तोड़ लिया मैंने। ये वगैरह की वीडियो बना के दिखाऊंगी। रोक लेती हूँ। ये देखिए चाय मेरी उबल रही है, अच्छे से उबल जाए इसमें फिर मैं चीनी ऐड करूंगी और दूध ऐड करूंगी। कि मैं थोड़ा सा पंजीरी भी निकाल लेती हूँ। चाय मेरी हो रही है। घर पर ही बनाया था, इसकी भी रेसिपी मैंने डाली थी, विंटर्स के लिए बहुत अच्छी होती है। देखिए पंजीरी मैंने निकाल, देखिए चाय रेडी है और मैं चाय निकाल के बस अब जा रहे हैं हम लोग पीने। ये देखिए ये है माय स्वीट हबी और ये है उनके लिए चाय। ये ले लो, चाय लेके थोड़ा सा स्ट्रीम ले लो आप। ये देखिए कल बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, फीवर भी है, थोड़ा बहुत कफ भी, कोल्ड भी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा कोल्ड भी है, कोल्ड तो कम है, कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है, सांस लेने में बहुत दिक्कत हो रही है। देखते अगर नहीं आराम होता है तो अभी फिर जाएंगे डॉक्टर के पास, या मॉर्निंग में जाएंगे। उन्होंने कोई ब्लड टेस्ट वगैरह लिख के दिए तो वो जाएंगे करवाने। ठीक है, आप जल्दी से चाय पी लो।